भयंकर से भयंकर खांसी हो, कितनी भी पुरानी खांसी हो, बड़े हों, बुजुर्ग हों या फिर छोटे बच्चे हों, हर किसी को ये नुस्खे बहुत ज़्यादा फ़ायदे करने वाले हैं। उनकी जो खांसी है उसमें बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। आज मैं हल्दी से 2 नुस्खे आपके साथ शेयर कर रही हूँ। वीडियो हेल्पफुल लगी तो लाइक में शेयर करिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा, क्योंकि इस तरह की होम रेमेडीज़ मेरे चैनल पर आती रहती हैं। जैसा कि हम सभी जानते हैं, जो हल्दी होती है वो एंटी बैक्टीरियल होती है और एंटीसेप्टिक होती है। कहीं पे भी अगर इन्फेक्शन हो जाए उसे ये दूर करती है, बैक्टीरिया को किल करती है। खांसी जुकाम अगर हो जाता है तो क्या होता है कि हमारे जो गले में है वो बहुत ज़्यादा तगड़ा इन्फेक्शन हो जाता है। जब हल्दी का हम इस्तेमाल करते हैं तो जो कीटाणु हैं वो मर जाते हैं और ये हमारे जख्म जो छिल जाती है, हमारी गर्दन अंदर से गला छिल जाता है, उसे भी रिपेयर करने में ये बहुत ज़्यादा मदद करती है। तो आज मैं इससे 2 नुस्खे आपके साथ शेयर करने वाली हूँ और दोनों ही नुस्खे बहुत आसान है। जितनी भी चीज़ें हैं वो आपके घर में ही मिल जाएंगी और ये बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव हैं। चलिए पहला नुस्खा देख लेते हैं। उसके लिए मैं यहाँ पर 1 चम्मच हल्दी ले रही हूँ। घर की हल्दी है जो हम लोग खाने में इस्तेमाल करते हैं, वही हल्दी यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ। तो हमें क्या करना है, 1 चम्मच हल्दी ले लेनी है। दूसरी चीज़ जो यहाँ पर हम यूज़ करेंगे वो है शहद। कोई भी शहद आप ले सकते हैं। जो शहद होता है ये भी एंटीबैक्टीरियल होता है, खांसी को ठीक करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। साथ ही हल्दी जो होती है ना वो काफ़ी कड़वी होती है, तो अगर डायरेक्ट हम इसे इस्तेमाल करेंगे तो किसी को भी पसंद नहीं आएगी। जब इसमें हम शहद मिला देते हैं तो दोनों ही चीज़ें बहुत काम करती हैं खांसी के लिए और ये आप बहुत ही आसानी से ले भी सकते हैं। अगर छोटे बच्चे को भी दे रहे हैं ना तो वो भी आराम से ले लेगा, क्योंकि जो हल्दी की कड़वाहट है उसे जो शहद है उसकी मिठास जो है उसे बैलेंस करती है, तो ये बहुत ज़्यादा कड़वा आपको नहीं लगेगा। सिर्फ 2 चीज़ों का इस्तेमाल हम यहाँ पर करने वाले हैं और ये हमारा बहुत ही बढ़िया नुस्खा तैयार हो जाएगा। अब ये थोड़ा सा मुझे सूखा सूखा लग रहा था तो मैंने इसमें थोड़ा सा शहद और डाल दिया है। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो शहद की क्वांटिटी आप ज़्यादा रख सकते हैं, जिससे कि बच्चों को ये कड़वा ना लगे। बड़े हैं तो कम भी डाल सकते हैं और जो शुगर पेशेंट हैं वो इसको इस्तेमाल नहीं करेंगे, क्योंकि उनके लिए शहद नहीं होता है, उन्हें मना होता है शहद लेने से। उनके लिए मैं अगला नुस्खा बताऊंगी कि किस तरीके से वो लोग ले सकते हैं। वैसे इसे छोटे बच्चे से लेकर बड़े बुजुर्ग तक सभी ले सकते हैं। लेना कैसे है वो मैं आपको बता देती हूँ। अगर बहुत छोटा बच्चा है तो उसको आपको थोड़ा थोड़ा इसको चटाना है। थोड़ा थोड़ा थोड़ी देर पे चटाते जाइएगा और जब भी आप इसे चटाएंगे ना उसके थोड़ी देर तक आपको उसे दूध, पानी कुछ भी नहीं देना है। जब आप गैप देंगे ना तो ये जो नुस्खा है ये बहुत ज़्यादा जल्दी काम करता है। अगर पानी या कुछ दे देंगे ना तो फिर नुस्खा उतना ज़्यादा इफ़ेक्टिव नहीं होगा। तो इन चीज़ों का ध्यान रखिएगा। अगर बड़े लोग हैं, अगर थोड़ा बड़ा बच्चा है तो आप इसे 1/4 टीस्पून दे सकते हैं और एडल्ट हैं, बड़े हैं तो आप 1 टीस्पून तक इसे ले सकते हैं। चलिए दूसरा नुस्खा देख लेते हैं। तो दूसरे नुस्खे के लिए आपको यहाँ पर आधा इंच अदरक का टुकड़ा लेना है और इस तरीके से बारीक कद्दूकस कर लेना है। आप चाहे तो इसे कूट भी सकते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपको कद्दूकस ही करना है। तो मैंने यहाँ पे कद्दूकस कर लिया जो कि झटपट से हो गया है। अब यहाँ पर दूसरी चीज़ जो हमें लेनी है वो है कच्ची हल्दी। यहाँ पर इस तरीके से आजकल अभी सर्दियाँ चल रही हैं, बहुत ईजिली अवेलेबल हो जाती है ये कच्ची हल्दी और बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद भी होती है। इसके जो फ़ायदे हैं वो नॉर्मल हल्दी से ज़्यादा होते हैं और इनकी जो तासीर है वो भी गर्म होती है। तो अगर सर्दी ज़ुकाम आपको बहुत ज़्यादा हो गया है तो ये नुस्खा बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, बनाना भी बहुत आसान है। तो मैंने आधा इंच हल्दी को भी इस तरह से कद्दूकस कर लिया है। अब एक पैन लेंगे, उसमें 1 गिलास पानी आपको इस तरह से डालना है और 1 गिलास पानी डालने के बाद इसमें जो हमने अदरक और हल्दी कद्दूकस करके रखा है वो हम इसमें ऐड कर देंगे। अगर आपके पास कच्ची हल्दी नहीं है इनकी तो आप घर की जो हल्दी होती है वो भी यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट ये हल्दी यूज़ करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो यहाँ पर इसे पकने देंगे, हमें इसे तब तक पकाना है जब तक कि पानी थोड़ा सा कम ना हो जाए, ये गाढ़ा ना हो जाए। एक तरह का हम काढ़ा तैयार कर रहे हैं। अब इसमें जो अगली चीज़ हमें ऐड करनी है वो है काली मिर्च। यहाँ पर फ्रेशली कुटी हुई काली मिर्च आपको 1 चुटकी इसमें ऐड करनी है, बहुत ज़्यादा नहीं ऐड करनी है, नहीं तो एसिडिटी हो जाएगी और ये काफ़ी गर्म तासीर का भी होता है। अगली
पहली चीज़ जो हमें यहाँ पर ऐड करनी है वो है एक दालचीनी का टुकड़ा, बिल्कुल छोटा सा, ज़्यादा नहीं, क्योंकि हम सिर्फ एक टाइम के लिए ड्रिंक बना रहे हैं। तो यहाँ पर इसे अच्छे से उबाल दे देना है ताकि जितनी भी चीज़ें हैं उसका फ्लेवर पानी के अंदर आ जाए। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये थोड़ा सा क्वांटिटी में कम हो गया है। बस यहाँ पर हमारा जो काढ़ा है वो रेडी हो गया है। और पहले तो मैं इसे छान लेती हूँ, फिर मैं आपको बताती हूँ कि क्या करना है, कैसे इस काढ़े को लेना है। अगर आप शुगर पेशेंट हैं और आपको मीठे से दिक्कत है, कुछ भी मतलब हनी वगैरह आप नहीं ले सकते हैं, तो आप इसे कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि इसका जो टेस्ट है ना वो काफ़ी बिटर होगा और पीने में थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। अगर आप पी सकते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। इन केस आपको लगता है कि यार नहीं, टेस्ट अच्छा नहीं लग रहा है, तो इसमें आप थोड़ा सा सेंधा नमक ऐड कर सकते हैं। बीपी वाले सेंधा नमक नहीं ऐड करेंगे, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। शुगर पेशेंट वाले नमक ऐड कर सकते हैं। इसे थोड़ा सा ठंडा होने दीजिएगा। और जो बीपी वाले हैं या नॉर्मल जो भी मतलब जिनको कोई प्रॉब्लम नहीं है वो इसमें शहद मिला सकते हैं। शहद से ये और भी ज़्यादा इफ़ेक्टिव हो जाता है, टेस्ट भी इसका अच्छा हो जाता है, पीने में बहुत ही बढ़िया लगता है, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। अब इसको लेना कैसे है वो जानना बहुत ज़रूरी है। अभी अगर आप छोटे बच्चे को दे रहे हैं, बहुत छोटा बच्चा है तो भी उसे दे सकते हैं, बट 6 महीने से कम के बच्चे को मत दीजिएगा। 6 महीने से ऊपर का बच्चा है उसे एक एक चम्मच करके आप इसे पिला सकते हैं, पर इसे थोड़ा सा गुनगुना करके ही पिलाना है, ठंडा करके नहीं पिलाना, नहीं तो ये इफ़ेक्टिव नहीं रहेगा। हल्का सा गर्म पिलाएं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, उतना ही इफ़ेक्टिव रहेगा। और इसको पीने के बाद भी कुछ आपको नहीं देना है। बड़े हैं, थोड़ा बड़ा बच्चा है, 10 साल का है, 12 साल का है, तो आप इसे आधा कप दे सकते हैं उसे, और उसके बाद आपको कुछ नहीं देना है। बड़े हैं तो इसे 2 बार में पी सकते हैं। और ध्यान रखिएगा, जब इसे 2 बार पिएंगे, दूसरी बार जब गर्म करेंगे ना उसके बाद ही शहद मिलाना है, क्योंकि शहद को हम गर्म नहीं करते हैं। तो शहद पहले मत मिलाइएगा, जब पीने जा रहे हो तभी शहद मिलाना है, क्योंकि शहद के बाद आपको गर्म नहीं करना है इस काढ़े को। तो 2 बार एक दिन में इसे पी सकते हैं, बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, तुरंत आराम मिलता है। ट्राई करिएगा और लिख के बताइएगा आपको फ़ायदा मिला या नहीं। ऐसी और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।